वेलकम बैक डियर चिल्ड्रन. टुडे लेट्स स्टार्ट द फर्स्ट लेसन ऑफ द बुक विस्तास द थर्ड लेवल रिटन बाय जैक फिनी. जैक फिनी वॉज एन अमेरिकन राइटर. ही वॉज वेल नोन फॉर हिज साइंस फिक्शन स्टोरीज एंड द नॉवेल्स. His story always have some imaginary things and it was liked by the reader very much. Here in this story, the third level, we'll see a person who is fed up of the life of sufferings. This third level is about the harsh realities of war. Dear children, in the previous lesson, the last lesson, we had already read about the consequences of the war. And again, this story, the third level, is about the consequences that was created by the war. And after the war, what people feel, what kind of thinking is created in the mind of people, that we will see, where one boy named Charlie wanted to go away, wanted to escape from all these worries and suffering of the wars. And we cannot imagine the conditions of the war. So there was a kind of insecurity after a war, and we cannot imagine this. Let's start the chapter. The presidents of the New York Central and the New York, New Haven and Hartford Railroads will swear on a stake of timetable that there are only two. The officials of New York Central and the New York and New Haven and Hartford Railroads said that there are only two levels available. Level ka matlab yahan par hai that the station is in the two floor. They say that in official record there are only two levels, there are only two stories, two buildings, but I say there are three. But the writer, jo ki yahan par writer jiska naam ki Charlie hai, he said that there are three levels present, there are three levels in the Grand Central, because I have been on the third level of the Grand Central station. ये चार्ली कहता है दैट ही हैज गॉन टू द थर्ड लेवल एंड दैट्स व्हाई देयर आर थ्री लेवल प्रेजेंट. थर्ड लेवल ही हैज गॉन टू द थर्ड लेवल ऑफ ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. यस आई हैव टेकन द ऑब्वियस स्टेप. चार्ली कहता है दैट यस आई हैव गॉन टू दैट ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन्स थर्ड लेवल. आई टॉक्ड टू अ साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ऑफ माइन. चार्ली बोलता है कि इसके लिए मैंने अपने एक दोस्त से भी बात की है. किस लिए? He said that I have gone through a third level. तो लोगों को विश्वास नहीं हुआ, इसलिए उसने अपने एक साइकेट्रिस्ट दोस्त से भी बात की है. Among others, I told him about the third level at Grand Central Station. और जो चार्ली है, जो मेन करेक्टर है, जो लड़का है यहाँ पर, he said to his psychiatrist friend that the third level is available in Grand Central Station, and he said it was a walking dream wish fulfillment. और वो जो दोस्त है वो बोलता है कि ये तुम दिन में जागते हुए सपना देख रहे हो. He said that you are dreaming during walking. He said I was unhappy. और जो उसका जो साइकेट्रिस्ट फ्रेंड है उसने इसको बताया कि तुम जो है ये सपना देख रहे हो क्योंकि तुम खुश नहीं हो. यू आर अनहैप्पी, दैट्स व्हाई यू आर सीइंग, यू आर ड्रीमिंग दैट मेड माय वाइफ
a kind of maid. And this kind of thinking made my wife kind. जो चार्ली है उसकी वाइफ को थोड़ा सा डिप्रेस करती है, उसको मेड करती है, दैट वाई दिस हस्बैंड इज सेइंग सो. बट ही एक्सप्लेन दैट ही मीन्ट द मॉडर्न वर्ल्ड इज फुल ऑफ इनसिक्योरिटी, फियर, वॉर, वरी एंड ऑल द रेस्ट ऑफ इट, एंड दैट आई जस्ट वॉन्ट टू एस्केप. और उसने कहा, my friend means the friend of Charlie, that psychiatrist, he said that the reason of escaping, the reason of saying you that you have gone to the third level, there is a reason behind that, because you want an escape from the world, from the modern world, and this modern world is full of security, because this world is full of insecurity, फियर, वॉर, वरी एंड ऑल द रेस्ट ऑफ इट. उसके दोस्त ने, उसने उसका दोस्त जो यहाँ पर बताया है, अभी एक साइकेट्रिस्ट है, उसने कहा कि तुम खुद यहाँ से बचकर जाना चाहते हो और यहाँ मॉडर्न वर्ल्ड की जो इनसिक्योरिटी जिसको तुम्हें लग रही है, जिसकी वजह से तुम डर लगता है, जो वॉर हैं इनकी वजह से तुम उनसे बचना चाह रहे हो, इसलिए तुम इन सबसे छुटकारा पाने के लिए एक ड्रीम में हमेशा रहते हो. एंड दैट आई जस्ट वॉन्ट टू एस्केप. और वो कहते हैं कि मैं बस यहाँ से एस्केप चाहता हूँ, मैं यहाँ से बचना चाहता हूँ. किससे बचने के लिए बोल रहा है? दैट द प्रेजेंट वर्ल्ड इनसिक्योरिटी, फियर, वॉर एंड वरीज. डियर चिल्ड्रन, दिस इज इम्पॉर्टेंट पॉइंट दैट मे बी आस्क्ड दैट what were the thing why the boy Charlie wanted to escape from the modern world. So here is the answer. Well, who does not. To yahan par jo Charlie hai uska jawab hota hai, theek hai, lekin kon nahi chahta, that who does not want to escape, who does not want to escape from these insecurity, from the fear, from the war, worries and all the things that is present in the world, who does not want to escape? But it doesn't mean that everybody I know wants to escape. Lekin iska ye matlab to nahi ki jo bhi is tarah ka bachna chahta hai us har koi wo jo hai third level par chala jaye grand central station ka, ki har koi grand central station ke third level pahunch jate, wo to sirf main hi pahunchaun. He said that everybody I know I wants to escape, but they don't wander down into any third level at Grand Central Station. लेकिन कोई third level station पर तो नहीं पहुँचता जैसा कि मैं पहुँचा हूँ. तो ये चार्ली अपने फ्रेंड साइकेट्रिस्ट फ्रेंड को बताता है कि जैसा मैं वहाँ पर पहुँचा हूँ वैसा कोई और दूसरा नहीं, और हर व्यक्ति चाहता है कि मॉडर्न वरी से दूर हो. But that's the reason, he said, and my friends all agreed. और चार्ली के फ्रेंड्स जो है वो सब इसी बात पर एग्री थे कि हाँ, ये तुम्हारा डे ड्रीमिंग ही है, और तुम क्योंकि तुम चाहते हो इन मॉडर्न वरीज और इनसिक्योरिटी से दूर रहना. एवरीथिंग पॉइंट्स टू इट, दे क्लेम्ड. और सभी क्लेम कर रहे थे, दे फोर्स्ड मी एंड टोल्ड मी दैट यस, दैट द साइकेट्रिस्ट वॉज राइट. दे गिव वन एग्जाम्पल. चार्ली को एक हैबिट थी, एक हॉबी थी, कि वह स्टैम्प कलेक्शन का एक वर्क करता था. माय स्टैम्प कलेक्टिंग फॉर एग्जांपल, उन्होंने कहा कि ये जैसे तुम्हारा एक स्टैम्प कलेक्शन का जो वर्क है, दैट इज आल्सो अ टेम्प्ररी रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी, कि ये भी एक टेम्प्ररी जो प्रेजेंट की जो चीज़ें हैं, वरीज हैं, ये उन प्रेजेंट रियलिटी से तुम्हें दूर लेकर जाता है, इसीलिए तुम ये स्टैम्प कलेक्शन का काम करते हो. वेल, maybe, but my grandfather did not need any refuge from reality. Things were pretty nice and peaceful in his day. From this here and he started my collection. Charlie कहता है कि हो सकता है, लेकिन मेरे grandfather को भी यही शौक था, और उनके जमाने में, in his days, he did not need any refuge from reality. क्योंकि ग्रैंडफादर के टाइम पर एवरीथिंग, दैट टाइम एवरीथिंग वाज फाइन, एवरीथिंग वाज पीसफुल, देर वाज नो वॉर, देर वाज नो वरीज एंड देर वाज नो नीड टू रिफ्यूज फ्रॉम द रियलिटी.
तो फिर ग्रैंडफादर ने ऐसा हॉबी ऐसी थिंग ऐसी चीज़ें स्टार्ट क्यों की? देर वॉज नो नीड टू स्टार्ट सच हॉबी सच थिंग्स टू कलेक्ट द स्टैम्प्स. ये चार्ली ने अपने ग्रैंडफादर के लिए एक एग्जांपल एक रीज़न एक्सप्लेन किया कि मेरा ये रीज़न नहीं है कि मैं डे ड्रीम कर रहा हूँ. इट इज़ अ नाइस कलेक्शन टू ऑफ फोर प्रैक्टिकली एवरी यूएस इशू फर्स्ट डे कवर्स एंड सो ऑन प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट कलेक्टेड स्टैम्प्स टू यू नो. फिर उसने एक एग्जांपल दिया. चार्ली गेव वन एग्जांपल ऑफ प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट क्योंकि प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट भी स्टैम्प कलेक्शन का एक शौक रखते थे. एंड ही सेड दैट फर्स्ट डे कवर द टर्म फर्स्ट डे कवर. फर्स्ट डे कवर का मतलब क्या होता है कि जो व्यक्ति स्टैम्प कलेक्शन का शौक रखता है जो स्टैम्प कलेक्ट करता है वो फर्स्ट डे उस स्टैम्प को पोस्ट ऑफिस से खरीद कर एक खाली लिफाफे एक ब्लैंक एम्प्टी एनवेलप पर उसको लगाकर और उसको खुद के एड्रेस पर ही भेजता है. जिससे क्या होता है कि जिस डेट का वो जो स्टैम्प उस पर लगकर घर पर आता है तो उसमें डेट भी मेंशन हो जाती है दैट दिस डे दैट स्टैम्प वाज रिलीज्ड एंड लॉन्च्ड सो एंड दैट एनवेलप वाज कॉल्ड फर्स्ट डे कवर्स. तो यहाँ पर कि यूएस इशू में एवरी यूएस इशू फर्स्ट डे कवर्स एंड सो ऑन प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट कलेक्टेड स्टैम्प्स टू यू नो. और उसने बताया कि प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट भी जो है इस तरह का कलेक्शन काम करते थे तो उनको तो कोई वरीज नहीं थी. उनको तो कोई ऐसा तरीका नहीं था कि उनके तो कि उनको भी मॉडर्न वरी से इनसिक्योरिटी से बचने का रास्ता ढूंढना था. सो दैट इज़ नथिंग अबाउट दैट दिस थर्ड लेवल इज़ माई एस्केप फ्रॉम द प्रेजेंट वरीज इनसिक्योरिटीज एंड द वॉर्स. नेक्स्ट देखिए. एनी वे हियर इज़ वॉट हैपेंड एट ग्रैंड सेंट्रल. One night last summer, I worked late at the office. I was in a hurry to get uptown to my apartment, so I decided to take the subway from Grand Central because it's faster than the bus. And that's how this Charlie explained that किस तरह से वो Grand Central में चला गया. Charlie modern worries से बचना चाहता था. उसके फ्रेंड ने साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ने ऐसा बताया. सो हाउ इट हैपेंड वन नाइट लास्ट समर ही वर्क लेट एट ऑफिस. उसने देर तक ऑफिस में काम किया तो लेट ऑफिस काम करने के बाद आई वॉज इन अ हरी टू गेट अप टाउन टू माई अपार्टमेंट सो आई डिसाइडेड टू टेक द सबवे फ्रॉम ग्रैंड सेंट्रल बिकॉज इट्स faster than the bus. So as he was late, so in a hurry he get uptown to his apartment. Use apne apartment mein jana tha, so he decided to take subway. Isliye usne Grand Central se subway lena choose kiya kyunki ye bus se faster tha, bus se jaldi wo ghar pahunch sakta tha. Isliye usne Grand Central se train pakad kar ghar jana का डिसाइड किया बस क्योंकि ये बस से जल्दी उसे पहुंचा देता था. नाउ आई डोंट नो व्हाई दिस शुड हैव हैपेंड टू मी. आई एम जस्ट एन ऑर्डिनरी गाय नेम चार्ली 31 इयर्स ओल्ड एंड आई वाज वियरिंग अ 10 गैबर्डिन सूट एंड अ स्ट्रॉ हैट विद अ फैंसी बैंड. आई पास्ड अ डजन मैन हु लुक्ड जस्ट लाइक मी. Writer means the boy, the Charlie. This Charlie said that whatever happened, that I don't know. And why this happened with me, I don't know. He said that he does not know about why all these happened with him. He was just 31 years old, simple man. Whose name is ordinary name, ordinary man whose name is Charlie. He had worn a brown color gabardine suit with a hat
दैट आर डिफरेंट काइंड ऑफ हैट. एक उसने एक अलग तरीके की हैट पहनी हुई थी जो कि स्ट्रॉ हैट जिसे बोलते हैं, इस तरह का ये एक स्ट्रॉ हैट होता है. उस पर एक फैंसी बैंड, एक बैंड उस पर बंधा हुआ है, थोड़ी सी पट्टी उस पर बंधी हुई है. एंड दैट टाइम डजन मैन हु लुक जस्ट लाइक मी एंड एट द सेम टाइम दिस चार्ली वॉज पासिंग थ्रू द सेम काइंड ऑफ पर्सन. यानी कि कहने का मतलब है कि चार्ली उसी तरह के, कोई उसे कुछ अजीब तरह का नहीं दिखा, बस वो उस तरह के लोगों के बीच से जा रहा था जो सिर्फ उसी की तरह से दिखते थे. लेकिन और इसने एक गैबरडिन सूट पहना हुआ था, एक स्ट्रॉ हैट पहनी हुई थी जिस हैट पर एक बैंड, एक पट्टी बंधी हुई थी. दैट वॉज लाइक दैट ही वॉज गोइंग टू दैट, दैट वॉज द थिंग. नथिंग वॉज स्पेशल ऑन दैट डे. And I was not trying to escape from anything. और चार्ली बता रहा है कि वो इस तरह से वो कोई यहाँ से बचकर या कोई बचने का रास्ता नहीं ढूंढ रहा है या इससे कोई escape नहीं कर रहा था यहाँ से वो. फिर जब वो जा रहा था उस समय, तब उसने क्या देखा, देखिए. I just wanted to get home to Louisa, my wife. बस मैं जल्दी से अपनी वाइफ लुइसा के पास जाना चाहता था. दैट्स इट ओनली. आई टर्न इन टू ग्रैंड सेंट्रल फ्रॉम वंडरबिल्ट एवेन्यू. वंडरबिल्ट एक प्लेस है जहाँ से ये चार्ली ने उस जगह के लिए अपने ग्रैंड सेंट्रल पर जाने के लिए मुड़ा, ये थोड़ा सा मुड़ा हुआ और वहाँ के लिए. एंड वेंट डाउन द स्टेप्स टू द फर्स्ट लेवल, और फर्स्ट लेवल पर ही जाने के लिए मुड़ा. वेयर यू टेक ट्रेन्स लाइक द 20th century. ये जहाँ से ये मोड़ा फर्स्ट लेवल, वहाँ से 20th century की, यानी कि जो प्रेजेंट वर्ल्ड की जो सेंचुरी की जो ट्रेन है वो वहाँ से मिलती थी. दैट ही कैन पिक द ट्रेन फ्रॉम दैट. देन आई वॉक डाउन टू अनदर फ्लाइट टू द सेकेंड लेवल. एंड आफ्टर देन ही वेंट फॉर द सेकेंड लेवल में, जो सेकेंड फ्लोर था उसके लिए फिर उसने आगे बढ़ गया. ही टुक सम स्टेयर्स. Where the suburban trains leave from ducked into an arched doorway heading for the subway. जहाँ से और ducked into का मतलब है थोड़ा सा मुड़ कर, थोड़ा सा बैठ कर, बेंट होकर सडनली, और वो एक नया आर्क, एक नया रास्ते पर वो चला गया. एंड गॉट लॉस्ट, और फिर वहाँ से वो खो गया. एंड देन ही गॉट लॉस्ट. That's easy to do. ये बड़ा आसान था करना. I have been in and out of Grand Central hundreds of times, but I am always bumping into new doorways and stairs and corridors. Charlie said that many times he has gone to that, but and many times he is bumping into. He always bumping into. Bumping का मतलब है कि met by chance. अचानक से वो किसी भी रास्ते से चल जाता था, किसी भी जगह पर घुस जाता था. उसे हर बार कोई नए रास्ते दिखते थे, न्यू डोरवेज एंड स्टेयर्स एंड कॉरिडोर. वंस आई गॉट इन टू अ टनल अबाउट अ माइल लॉन्ग एंड केम आउट इन द लॉबी ऑफ द रूजवेल्ट होटल. वंस ही वॉज टेलिंग वन इंसिडेंट दैट वंस ही वॉज ही एंटर्ड इन अ न्यू डोरवे एंड द लॉन्ग टनल दैट केम आउट इन द लॉबी ऑफ द रूजवेल्ट होटल. वो किसी जगह से किसी डोरवे में घुसा था और वहाँ से रूजवेल्ट होटल की लॉबी में निकला. अनदर टाइम आई केम अप इन एन ऑफिस बिल्डिंग ऑन 46th Street 3 blocks अवे. और ये इसी तरह से एक और बार उसने ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की किसी टनल में एंटर किया. एंड देन ही केम आउट एन ऑफिस बिल्डिंग ऑन 46th Street. 46th Street जो एक नई जगह है, 46 एक प्लेस है उसमें, जो कि उस बिल्डिंग से 3 ब्लॉक आगे थी. ही केम आउट एट दैट प्लेस.